अभी तक आग नहीं लगी है यहाँ पे फाइनली आग लग गई, वो भी कच्ची पक्की, ठीक है ना। नो इंग्लिश। मोबाइल बहुत दूर है। भाई क्या हाल है? तो भाई अभी जो है मैं जा रहा हूँ यहाँ से, जो है यूनिवर्सिटी के आज बॉनफायर है हमिंगटन बीच पे। तो एक चीज़ आपको बताना भूल गया कि मैं स्टूडेंट एम्बेसडर बन गया हूँ। तो अभी वहाँ से सामान लेना है, पहले जो है ये केचप और उन्होंने रिस्क दी है वो लेते हुए जाना है, और फिर रास्ते से जो है अपने दोस्तों को लेते हैं प्रभाकर मानूर को। और एक चीज़ तो आपको दिखाना भूल गया, ये दिया है वेस्टक्लिफ वालों ने, इस पे देखिए वेस्टक्लिफ भी लिखा हुआ है, पेन के भी देखते कैसे चैनल इनका लोगो भी लगा हुआ है। अभी जब मैं वॉन्स आया हूँ, वॉन्स में जाकर अंदर देखता हूँ सामान है, कैचअप वगैरह तो मिल जाएगा, मार्शमैलो और पता नहीं क्या क्या है वो मिल रहा है यहाँ पे है या नहीं, वरना फिर कहीं और जाना पड़ेगा। भाई अभी वॉन्स में तो आ गए थे, प्रभाकर भी आ गए और सामान हमने तकरीबन ले ही लिए। अब क्वांटिटी देखनी कितनी लेने और वो सारी चीज़ें, तो अब यहाँ से हम सीधा निकलेंगे। तो भाई अब भानु भी आ गई है, प्रभाकर भी। अब हम जा रहे हैं यहाँ से हमिंगटन बीच, और तकरीबन जो है 1 आवर आ रहा है, तो अभी वहाँ पे पहुँचते हैं और फिर आपको आगे दिखाते हैं। डेस्टिनेशन टू हंटिंगटन बीच। पहुंच गए और मार्शमैलो दे दिए और सामान है और सीट वगैरह हमने लाए हैं, लेकिन देखेंगे अगर वहाँ पे नहीं होगी तो अपनी लेके जाएंगे, वरना अभी यहाँ जाते हैं और देखते हैं वहाँ पे अभी कौन कौन पहुँचा है। रास्ते में हम लोग को पता नहीं क्या हो गया था, मैप हम पता नहीं कहीं और भी रह गया था, सिविक सेंटर के साइड की कोई जगह थी पुलिस वगैरह पे। तो खैर आगे जाते हैं, जाके देखते हैं। हाँ पहुँच गए टाइम पे। सो हम अभी आए यहाँ पे और सीट एंड मीट Amen. And now we are going to take the chairs and nobody is here right now and only few people are there, so we are on time, first time. तो बाकी जब भी जाते हैं और वहाँ से अभी चेयर गाड़ी में, हमने गाड़ी दूर खड़ी की है, वहाँ पे अभी पार्किंग का हमें पता ही नहीं था, तो वहाँ खड़ी की अभी आते हैं। भाई गाड़ी तो अभी बहुत दूर खड़ी की हमने, तो हाँ तो गए, तो गाड़ी भी वहीं लेके जा रहे हैं और वहाँ पे पे भी करना है। तो हमने पहले यहाँ नहीं की थी, वहाँ जाके कर ही देता पे, कि काफ़ी दूर है गाड़ी, वापसी में लंबा चलना पड़ेगा। तो टेक 2 नाउ प्लान इज चेंज, हम पे नहीं करेंगे, हम यहीं पे खड़ी कर रहे हैं क्योंकि हमें यहाँ पे फ्री पार्किंग मिल गई है, तो क्यों पे करें, 5 मिनट चल देंगे वो ज़्यादा बेहतर है। क्या कहेगा What about you? You gonna walk or no problem for you? No problem। भाई आ गए, गुमन भी आ गया और आपको दिखा देते सामान पीछे रखा हुआ है। अफसोस हो रहा है। अफसोस किस बात का हो रहा है? कोई आया नहीं, बता नहीं सकता मैं। मसला और मजे की सीन ये है कि जो वुड जो लेके आ रहे हैं ना, उससे कांटेक्ट नहीं हो रहा उस बंदे से, तो अभी देखते हैं क्या बात है, तो आपको दिखाते हैं, बाकी आपको व्यू दिखाते हैं। भाई महक भी आ गई है, अंजलि भी है और अभी यहाँ पे आ गए। अभी तक जो है अभी तक आग नहीं लगी है यहाँ पे, क्योंकि वुड जो बंदा लेके आ रहा था वो तो अभी तक नहीं आया, तो बस हम यहीं खड़े हैं, बीच में हम आ गए। अच्छा भाई अभी हम जो है यहाँ पे जो है पिक्चर्स वगैरह ले रहे हैं सब वहाँ पे, और इनसे मेरे असद भाई से ये क्या है, कितना टाइम हुआ अभी आए हुए? 6 महीने हुए, ये भी इंडिया से हैं, और कैमरामैन का भी ले लिया। हाँ कैमरामैन प्रभाकर भाई भी है। तो बाकी अभी हम बस सनसेट यहाँ हो रहे हैं, और जो वुड वगैरह का जो है वो अभी भी हाफ एन आवर है आने में। अच्छा भाई हमने जूते डाल दिए क्योंकि अब कुछ है करने को तो है नहीं, अब पानी में ही जा सकते हैं, पानी में जाते हैं और वहाँ पे अभी भी उसको आधा घंटा सनसेट हो गया, आग नहीं लगी। और भाई क्या कहेंगे, अभी तक आग लगी नहीं है, क्या कहेंगे इस बारे में? बिना आग लगे बहुत अच्छा लग रहा है, ये सनसेट देख लिया वो बहुत बेहतरीन था। बाकी अभी तक कुछ नहीं हुआ, सनसेट आपको दिखा देता है कब का। भाई अब पानी में आ गए। भाई फाइनली जो है आग लग गई है। क्या कमेंट से अंजलि क्या कहना चाहोगी? फाइनली आग लग गई, वो भी कच्ची पक्की, ठीक है ना। मैं तुम्हारा क्या बस लग गई है, शुरू हो गई यार। तो भाई अभी बहुत टाइम बाद अभी जो हो गया और सब आ गए, सर्दी पड़ती जा रही है यहाँ पे, सर्दी। Story time. So I used to live here, literally like half a mile away, cross street from the Bonfire area. I thought those were the apartments. Yeah, no, after the apartments, after the hotels, there's like a park, has mobile homes, manufacturing houses.
So I lived there for 3 years. And since I'm Arab, I smoke hookah. Every day, every other day. You guys know the hookah, right? Yeah. Tobacco and charcoal. So one day, I wanted to live my fantasies. I made my hookah, and I decided to walk from cross street to the beach and go sit on the lifeguard room because I always see couples dating each other or like doing the kites thing on the lifeguard rooms. This one is 12, I think. No, 7. So number 14, like a little bit before. I wanted to have a date with my hookah. So I took the hookah, charcoal, and I walked all the way to the lifeguard room in the middle of the night, 12 in the morning. And I was sitting in the lifeguard room. 12 in the morning? Yeah, like in the middle of the night. Yeah, with a blanket, and it wasn't summer, like June. And I saw 2 trucks. I didn't see the trucks, but you see guys the security trucks and the cops, they actually cops. Yeah. Just FYI. They had a strong light from the pier all the way to target me in the lifeguard on me because the clouds from the hookah is actually huge. Like you can tell I'm smoking. Like I'm burning the lifeguard room. I know. Enjoyed that. So they literally took them 25 seconds to 30 seconds from to lifeguard room 12. After like skip another 2 or 3. Once they got there, my roommate told me, like the community where I used to live, that they can issue a ticket. Oh. Yeah, they can issue a ticket for doing illegal things. For example, if you don't bring the right wood, like if you have an old door, like a bed in the room, you cannot bring it here and make a bonfire. They can issue a ticket. So I didn't know if I was breaking the rules or not. But as an F1 student visa, I don't want to go to the court. I don't want to get a ticket. So think, and 2 wise, nice gentlemen, walk towards me. Now I know it's illegal to do inappropriate stuff in the lifeguard room during the night or date or whatever. But I didn't know it's illegal to smoke hookah there. But I didn't want to take risks. Yeah. So when they walked towards me, I turned the charcoal off and they dropped everything and like that. They were like, "Hey, how's it going? Are you okay?" Think. I was like, "No English." No English. No English. That's the only thing that I can do. That's the only thing that came to my mind. I want to get a ticket because like $300 go to court. And I was like, "Hey, where were you going?" He's like, "No English." And I kept walking and they didn't follow me. And they just crossed the street and went back home. I started to run at some point with the hookah, but... So I left the hookah. No, I kept it like that. I didn't carry it this way. I kept it like this. भाई अभी देखा मुझे पता चला है कि क्या है? हाँ, अंजलि ने बताया है और क्या बताया? जुपिटर और वीनस है ये नहीं है। मून ऊपर है, मून ये रहा और अभी जो है जुपिटर वीनस जो है वो ये है। तो भाई ये है, हमने ये भी देख लिया है। और पैकल कितने साल में होता है? कितने साल में होता है, ये क्या होता है? Not questions on live video exactly. I guess it's not कितने साल होता है? 100 साल या रोटेशन है, इससे बहुत टाइम बाद होता है। तो इस तरह से That's all. जैसे यही हमें पता है, बाकी आपको इतनी है हमें यही पता है। ये कौन सी ऐप है, क्या सीन है इसका? व्यू फ्री। स्काई व्यू फ्री, इसमें क्या है? बस स्टार्स के वो नीचे भी फुट में भी दिखाएंगे, देखो, क्योंकि ये तो अर्थ राउंड है ना। इस ऐप के थ्रू जो है वो मार्स इज हियर। हाँ, दिस वन, या मार्स वगैरह जो है वो पता चल जाएगा कि मार्स जुपिटर कहाँ पे, सारी चीजें दिखाएगा। हाय मून। मून तो ऐसे ही पता चल जाएगा, ये रहा मून। Every planet or every star shines when it is very far away from us. रेड जो है वो मार्स है। यस,
Yes. मोबाइल वॉशरूम बहुत दूर है। हाय ये 10 मिनट ये 10 मिनट गायब हो गए, पता नहीं। सामने है, सामने। और तुमने कॉल कर ये वाले नहीं है यूज वाले, ये तो हाँ, वो सामने है। वो सामने कौन से वो? हाँ, हाँ वो लाइट हाउस पे। और लाइट हाउस है कहाँ पे भाई? हाँ लाइट हाउस। ये गरीबों का सेंटा मोनिका। इसने कहा लाइट हाउस। अरे हम इसको ढूंढ रहे हैं। Busy people. अभी हम लोग यहाँ पे जो है ट्राई कर रहे हैं ये जगह बनाने का, मार्शमैलो बनाने का ट्राई कर रहे हैं। देखते हैं। और अभी आग खत्म करना है भाई। अब जो है व्लॉग यहाँ पे खत्म कर रहे हैं। आग भी लगी, सब हो गया, बॉनफायर हो गया, अच्छा रहा। कैसा रहा सबका? आग खत्म हो गई। आग भी खत्म हो गई। हाँ बस अब यहाँ से खत्म करें। अब यहाँ से कुछ खाने जाएंगे तो बस यहीं पे खत्म कर रहे हैं। कौन? अभी भैया हम लोग आए यहाँ खाना खाने। हिमालयन, क्या नाम है रेस्टोरेंट का? हिमालयन रेस्टोरेंट है। और अभी हम यहाँ बैठे सब है, बैनूर भी है और खाना आ गया। तो खाना खा के हम इधर प्रवाकर कुछ कहना चाहोगे? बहुत ही अच्छा खाना है। अभी तक लग रहा है। चलो भाई खाना आ गया तो अब खा के हम आपको बता दें कैसे है। और बस अभी हम यहाँ आए और यहाँ पे ही बाहर जो है बोट्स वगैरह है। गुमन ये तुम्हारी बोट है? गुमन क्या कहते हैं साहब? क्या हुआ, कितनी की दी है? ऑफर अब से उठाई है। और कितने माइल चला हुआ है? 20,000 माइल। वही वो डील अच्छी थी। डील अच्छी थी, डेफिनेटली डील अच्छी थी। खाना कैसा लगा? बहुत ही अच्छा था खाना। बहुत बढ़िया। हाँ खाना अच्छा था, मजा आया था। बहुत लगा था। खाना भी अच्छा था। अच्छा भाई अब यहाँ पे तो व्लॉग को खत्म करते हैं क्योंकि यहाँ से हम सीधा घर ही जाएंगे और बस। See you again. See you. Bye. Bye.